दोस्तों, चाइना जैसे देशों में चिड़ियाघर कुछ इस तरह के होते हैं जिनमें इंसानों को गाड़ी में बंद करके जानवरों के बीच ले जाया जाता है। यहाँ इंसान पिंजरे में बंद होता है और जंगली जानवर आराम से खुले में घूमते रहते हैं। इससे लोग जानवरों को करीब से देख पाते हैं और जानवरों को किसी तरह का नुकसान भी नहीं पहुँचता है। लेकिन इंसानों की सुरक्षा के लिए इनको बुलेट प्रूफ कांच से ढका जाता है या लोहे की मोटी जाली से बनाया जाता है। और पूरी दुनिया में अगर कहीं आपको ब्रिज के नीचे बिल्डिंग देखने को मिलेगी तो वो सिर्फ चाइना में ही मिलेगी, जहाँ ब्रिज पर गाड़ियाँ चलती है और इसके नीचे हजारों लोग रहते हैं। लेकिन बिल्डिंग को पुल के नीचे नहीं बनाया गया है बल्कि सड़क को ऊपर से बिछाया गया है, क्योंकि ये बिल्डिंग यहाँ कई सालों से बनी हुई है। और तो और चाइना में कई ब्रिज को इस तरह गिराया जाता है जिसमें पुल के एक पिलर को गिराने से वो बाकी के सारे पिलर को गिराना शुरू कर देता है।